तो दोस्तों ये है हमारे पास स्प्लेंडर बाइक, आप देख रहे होंगे। तो इसकी हम दोस्तों टाइमिंग चेन डाल रहे हैं। तो ये देखो, ये रही इसकी पुरानी टाइमिंग चेन। अगर आपकी बाइक में भी इंजन में से आवाज़ आती है ना क्षण क्षण की, तो आप समझ लेना कि इसकी टाइमिंग चेन है ना जो ये, तो ये इसकी ख़त्म हो चुकी है। तो इसके अंदर हम दोस्तों टाइमिंग चेन पा रहे हैं रोलन की, आप ही देख रहे होंगे। रोलन बिल्कुल बढ़िया और जेन्युइन टाइमिंग चेन है। तो हम इसको डालेंगे और फिर दिखाएंगे आपको। इसका टाइमिंग भी दोस्तों सेट करना होता है, ये वैसे नहीं डलती। आपको मैं जूम करके थोड़ा सा दिखाता हूँ। ये देखो, ये आपको जो यहाँ पर ये कट दिख रहा है ना, तो ये कट इसका टाइमिंग का होता है, गरारी का। मैं आपको इसको भी दिखाऊंगा। तो चलो मैं एक बार इसकी पहले गरारी, सॉरी क्या नाम है, टाइमिंग चेन इसकी डाल लेता हूँ। क्योंकि मेरे को फ़ोन पकड़ने में दोस्तों थोड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि अकेला हूँ मैं और फ़ोन एक हाथ में है, तो एक हाथ से काम नहीं होगा ना। तो मैं इसको टाइमिंग चेन डाल के दिखाता हूँ आपको पहले। तो देख लो दोस्तों, हमने फ़िलहाल अभी ये डाल दी है इसकी टाइमिंग चेन न्यू, आप देख रहे होगे, देख लो। तो चलो मैं आपको इसको एक बार टॉप पे करके दिखाता हूँ। तो देखो दोस्तों, इसका टाइमिंग कहाँ पे होता है, आपको ये कट दिख रहा होगा ना, ये देखो ये काटर का कट होता है। तो आपको ये बिल्कुल सामने की ओर दिखेगा बाइक के, ये ऐसे बिल्कुल सामने की ओर जैसे हमारा इंजन है। और आपको इस गरारी पर एक बिंदु दिख रहा होगा छोटा सा, ये देखो ध्यान से, ये देखो, जो ये इसका ये बिंदु हो गया ना और ये कट हो गया, तो इस ये बिंदु इस कट के बिल्कुल सामने होना चाहिए। तो यहीं पे होता है इसका टाइमिंग। और ये काटर आप देख रहे हो, ये बिल्कुल श्यामी होनी चाहिए इसके जैसे कि इंजन है। बाकी आप मैग्नेट लगा कर इसका चेक कर सकते हो। इस टापे के अंदर एक नट होता है ऊपर, ये देखो एलकी का, आप इसको खोलकर भी इसका टाइमिंग देख सकते हो। अगर आप इसे लगाने से पहले ही ऐसे चेक करना चाहते हो, तो आपको काटर को इसको आगे रखना होगा और इस बिंदु को इस कट के बराबर में रखना होगा। तो यहीं पर इसका टाइमिंग सेट होता है दोस्तों। अगर किसी भाई को नहीं पता है तो देख लो, मैं दोबारा फिर दिखा देता हूँ आपको। तो ये देखो, ये काटर होगी इसकी, ये होगी एकदम सीधी, और ये करारी भी दिखा दी मैंने आपको कि वैसे होता है इसका टाइमिंग। बाकी हम इसकी डाल रहे हैं टाइमिंग चेन, डल ही चुकी है बाकी दोस्तों, क्योंकि अभी मैकेनिक प्लेट और ये फिट करना रह गया। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना इसी वीडियो देखने के लिए।